मम्मा आप कौन से घर में हो? मैं यहाँ हूँ। नहीं नहीं बेटा, मैं यहाँ हूँ। बेटा मैं इस घर में हूँ। मैं यहाँ हूँ बेटा, यहाँ। मुझे गुस्सा आ रहा है, प्लीज कोई मेरी मदद करो। अरे बेटा, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। मैं एक एक करके पूरे घर की जांच करूंगा। अरे नहीं, यहाँ एक झोंबी है, यहाँ एक राक्षस है। हे भगवान, यहाँ एक खतरनाक सांप है, यहाँ एक भूत है, यहाँ एक शैतान है। अब यह है आखिरी घर छोड़ दिया जो लोग सोचते हैं कि इस बच्चे की माँ इस घर में है। कृपया लाइक करें और जल्दी से सब्सक्राइब करें। अरे वाह, मुझे मिल गया।